आप सभी का टेक एमटीके में। और आज काफी दिनों के बाद आपके लिए लेके आए एक ऐसे स्मार्टफोन की वीडियो जो कि लेटेस्ट स्मार्टफोन जो लॉन्च हुआ है उसकी वीडियो बात कर रहा हूं मैं गैलेक्सी A50 की, जो कि अभी सैमसंग ने अनाउंस किया है MWC में और एक हफ्ते के अंदर ही अंदर इंडिया में लॉन्च कर दिया है MWC के तीनों स्मार्टफोन सैमसंग गैलेक्सी A50, A30 और A10। तो जल्दी से शुरुआत करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग की और देखते हैं कि यहाँ सैमसंग आपको क्या कहते हैं। बॉक्स की तरफ पीछे ध्यान दें आपको तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इन्फिनिटी यू डिस्प्ले दी गई है, ट्रिपल कैमरा का सेटअप और साथ ऑन स्क्रीन फिंगरप्रिंट स्कैनर। सैमसंग का दूसरा स्मार्टफोन है जिसमें सैमसंग दे रहा है। बैक साइड पे 3 कैमरे का सेटअप यहाँ पर सैमसंग आपको ऑफर कर रहा है और ये 4GB 64GB वेरिएंट है जिसमें आपको 25 मेगापिक्सल का फ्रंट पे कैमरा भी मिलने वाला है। और एक्सिनोस का कौन सा प्रोसेसर है, सारी चीज़ें जो है वो हम अभी बाद में इसमें क्लियर कर लेंगे। तो चलिए जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग करके देखते हैं कि क्या क्या मिल जाता है हमको यहाँ पर। तो ये कुछ इस तरीके का हमारा फ़ोन रखा हुआ है और जैसा कि यहाँ देख सकते हैं आप बैक साइड में यहाँ और भी कुछ चीज़ें दी गई हैं। तो पहले हम जरा उन पे नज़र आपके अगर डालें तो यहाँ पर सैमसंग की तरफ से दिया गया है आपको इस बार एक बैक कवर, बिल्कुल गैलेक्सी M सीरीज़ की तरह यहाँ पर भी बैक कवर आपको दिया गया है जो कि अच्छा खासा एक कवर है जो आप देख ही पा रहे होंगे। वहीं दूसरी तरफ कुछ पेपर वर्क दिया गया सैमसंग को, स्टार्ट गाइड, वारंटी कार्ड और उसके अलावा रीजनल लुक वगैरह वगैरह। तो इनको किनारे रखते हैं और आते हैं अपने फ़ोन की तरफ। तो ये बहुत ही खूबसूरत सा आप देख सकते हैं कि कितना गजब का ये शेड आ रहा है यहाँ पर। ये जो कलर्स का कॉम्बिनेशन बन रहा है ग्रेडियंट वाला, ये बहुत प्यारा लग रहा है। तो चलिए इसको अलग करके देख लेते हैं कि यहाँ पर सैमसंग के इस फ़ोन में क्या आपको तो देखने में जो लुक है वो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। पीछे का ये ग्लास जो ब्लैक वेरिएंट है ये, लेकिन इतना गजब का पीछे से लग रहा है, देखने में समझ में नहीं आ रहा है। तो इसके अलावा आपको यहाँ पर USB Type-C केबल जो है वो दी गई है इस बार, USB Type-C केबल। और साथ ही साथ आपको यहाँ पर एक स्टैंडर्ड ईयरफोन दिए गए नॉर्मल वाले जो सैमसंग हमेशा अपने फोन्स में देता है। स्टैंडर्ड ईयरफोन यहाँ पर आपको सैमसंग दिया है। और इसके अगर बात करें तो चार्जर यहाँ 15 वाट का चार्जर दिया गया है। चार्जर की रेटिंग पे अगर आप ध्यान देंगे तो आप देख सकते हैं कि 2 एम्पियर की चार्जिंग 5 वोल्ट पे और उसके अलावा 9 वोल्ट पे 1.6 एम्पियर की चार्जिंग कर देता है। तो कुछ उसी तरीके का चार्जर आपको यहाँ पर सैमसंग के गैलेक्सी S7 Edge में भी ऑफर किया जाता है सैमसंग की तरफ से, लेकिन यहाँ पर 15 वाट का फास्ट चार्जिंग है जो कि सपोर्ट करता है फोन के अंदर और आपको सिम इजेक्टर पिन दी गई है। तो सारी चीज़ों को किनारे करके वापस आ जाते हैं अपने फोन की तरफ। जो प्रीमियम सा लुक यहाँ पर दिया गया है। तो अब मैंने फ़ोन को यहाँ पे सेटअप कर लिया और आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि यहाँ पर स्क्रीन पे आपको शो कर रहा है अनलॉक करने का ऑप्शन कि आप इसे टैप करके अनलॉक कर सकते हैं और साथ ही साथ इन डिस्प्ले फिंगर स्कैनर यूज़ करते हैं। यहाँ पे मैंने अंगूठा रखा और सबसे खराब चीज़ जो मुझे इस फ़ोन की अभी तक लगी, जो मैंने इसको इस्तेमाल किया और सारी चीज़ें, कि इसका जो स्कैनर है वो थोड़ा सा लेट रिस्पॉन्स करता है, थोड़ा सा वक्त लेता है ये ओपन होने में। नॉर्मली जो आपके फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक साइड पर दिए जाते हैं उनसे थोड़ा सा स्लो काम करता है। One UI यहाँ पर दी गई है सैमसंग की तरफ से जो कि बहुत ही खूबसूरत। तो यहाँ पे एक चीज़ की प्रॉब्लम खत्म हो जाती है कि अगर आपको सैमसंग का ये फ़ोन लेते हैं तो डिवाइसेस पे अपडेट की अगर बात करी जाएगी तो वहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर अपडेट्स एंड्रॉइड 5 पहले से ही मिल रहा है और उसके बाद अगर आप जब जाएंगे तो आपको इसके बाद के 2 अपडेट्स हैं ऑब्वियसली सैमसंग दे ही देता है। तो फोन की अगर फिजिकल ओवरव्यू की अगर बात करी जाए तो बैक साइड पे आपको दिए गए खूबसूरत से 3 कैमरे और उसके अलावा ग्रेडियंट कलर। और फ्रंट की अगर बात करी जाए तो आप देख सकते हैं कि फिंगरप्रिंट स्कैनर हाईलाइट हो रहा है। राइट साइड आपको यहाँ पर पावर की उसके साथ साथ वॉल्यूम रॉकर्स का कॉम्बिनेशन दिया गया और बॉटम पे आपको यहाँ पर दिया गया है USB Type-C पोर्ट, स्पीकर, ऑडियो इनपुट और उसके अलावा आपको 3.5mm जैक दिया गया हुआ है। तो फ्रंट का ये खूबसूरत सा इन्फिनिटी यू डिस्प्ले वाला डिजाइन दिया गया है जहां पर आपको मिल रहा है 25 मेगापिक्सल का कैमरा। डिवाइस का पूरा रिव्यू और सारी चीजें बहुत जल्दी चैनल पे आपको मिल जाएंगी। तो तब तक के लिए आपको बने रहना है और आपको पसंद आई अगर ये वीडियो तो लाइक कर सकते हैं आप चैनल को, क्योंकि आपका एक लाइक चैनल को चलाने के इस वक्त बेहद जरूरी है।